तारीफें अल्लाह के लिए, दुरूद और सलाम मोहम्मद और आले मोहम्मद। अशरे चेलुम की पहली मजलिस का आगाज है। इन मजालिस के लिए मौजू का इंतखाब हुआ है तजिए नहजुल बलागा। नहजुल बलागा मौलाए कायनात के खुतबों का मजमुआ है। आपने अपनी हयात में जो खुतबे दिए और जो खुतूत लिखे अपने हुकूमत के वजीरों को या मुखालिफीन को जो खुतूत लिखे दरमियाने जंग, वो तमाम उसमें यकजा किए गए हैं। तीन हिस्से किताब के हैं। पहले तो वो खुतबे हैं कि जो मारिफत से ताल्लुक रखते हैं। मसलन पहला खुतबा तौहीद पर है और खिलकते कायनात, ये दुनिया कैसे बनी। उसके बाद खिलकते आदम पर खुतबा है, फिर नबुवत पर है, अदल इलाही पर है, अजायबात इलाही पर है, यानी वो चीजें के जिनसे इंसान मार्फत इलाही हासिल कर सके, हर उस चीज पर आपने तफसीली खुतबा दिया। और उन चीजों को जहन में लाना और उनको तौहीद की दलील बनाना, ये किसी आम इंसान के बस की बात नहीं थी। यानी कहने को छोटी छोटी चीजें हैं, मसलन चींटी। आज इस दौर में अगर मौला का फरमान न होता, उनके इरशादात न होते और किसी से कहा जाता कि चींटी पर एक घंटे बोलिए, तो वो नहीं बोल सकता था कि मतलब क्या उसके बारे में। एक बेजबान शय है, सिर्फ चलती फिरती है, तो उसके बारे में कोई क्या तफसील देता। लेकिन आपने एक तवील खुतबे में, इसी तरह मकड़ी, टिड्डी, चमगादड़, मोर, इन चीजों का इंतखाब करके उनकी तफसीलात बताई और उन तफसीलात में जहन का रुख मोड़ते गए कि अब समझो अल्लाह क्या है। इस तरह आपके खुतबात आज के सेहत में साइंसी दौर में मुताले का जौक और शौक बढ़ाते हैं, मालूमात में इजाफा होता है और उसकी सन्नाई पर सर झुकाने को दिल चाहता है, उसकी बड़ाई का इकरार बार बार करने को दिल चाहता है, उसका शुक्र करने को दिल चाहता है। यानी मौला ये चाहते थे कि बहुत तवील मौजू है, 10 दिन का मौजू है, बात से बात निकलेगी, बहुत सी बातें आपको
نئی معلوم ہوں گی, موضوع بھی نیا ہے, اور یہ کہ ہم چاہیں گے کہ موضوع ہمارے بھائیوں کے لیے دلچسپ ہو, اچھا لگے. اور ظاہر ہے کہ اتنی ضخیم کتاب پوری تو کسی نے نہ پڑھی ہوگی, کافی 2500-3000 صفحات ہیں اس کے, پھر عربی ہے, پھر ترجمہ ہے, پھر اس کے سمجھنے کا بھی ایک مسئلہ ہے. اس لیے کہ کتاب کا نام ہے نہج البلاغہ, اور شاید کبھی کسی تقریر میں میں نے وضاحت کی تھی, تو اب چونکہ موضوع ہے تو اس کو میں تنقیدی تقریر میں واضح کر دوں کہ دو چیزیں ہوتی ہیں, اور یہ دونوں عربی سے اردو میں اور فارسی میں آئی ہیں دونوں چیزیں, ایک ہے فصاحت اور ایک ہے بلاغت, یہ دو لفظ ہیں. تو زبان اور لسانیات بول چال کے لیے عام طور سے یہ دو لفظ شاعری میں, نثر میں اور نظم میں استعمال ہوتے ہیں, فصاحت اور بلاغت. بہت آسان زبان کوئی بول رہا ہو اور سمجھ میں آ رہی ہو, اور لفظ بھی اچھے خوبصورت ہوں اور آسان لفظ ہوں, تو کہتے ہیں کہ یہ فصاحت ہے, یہ فصیح زبان بول رہا ہے کہ سمجھ میں آ رہی ہے. بلاغت, بلیغ, یعنی زبان بہت خوبصورت ہے, سننے میں بہت لطف آ رہا ہے, لیکن لفظ سمجھ میں نہیں آ رہے, معنی نہیں معلوم, اسے کہتے ہیں بلاغت. اور بلیغ کی تعریف یہ ہے کہ لفظ اچھے ہوں, تقریر خوبصورت ہو, لیکن سننے والے کا ذہن اتنا عالم نہ ہو کہ وہ جلدی سے اس لفظ کو پک اپ کر لے, یعنی اس کو ڈھونڈنا پڑتا ہے کہ اس لفظ کے معنی کیا ہوئے. تو اگر مولا چاہتے تو نہج الفصاحت دیتے, لیکن نہج البلاغت دی تاکہ ذہن کوشش کرے, لفظوں کو ڈھونڈے, معنی کا پتہ چلائے. تو بلیغ کہتے ہیں اس کو کہ جس میں آپ لفظ آپ کے سامنے ہے اور معنی بھی معلوم ہے, لیکن اس میں کچھ چھپا ہوا ہے, وہ باریکی جو چھپی ہوئی ہے اس باریکی کو آپ کا ذہن تلاش کرے تاکہ ذہنی عقلی ورزش ہو, عقل تیز ہو, عقل تیز ہو, اور دنیاوی کاموں میں بھی اس کی عقل پھر کارآمد ثابت ہو جب وہ عقل کو ورزش کروائے گا. تو بلاغت کہتے ہیں اس باریک بات کو لفظ میں سے نکالنا, تلاش کرنا اور پھیلا دینا, بتا دینا, سمجھا دینا کہ دیکھو اس لفظ میں یہ بات چھپی ہوئی تھی, اسے کہتے ہیں بلاغت. اور یہ لفظ ہے بلیغ سے, اور بلیغ کا لفظ جو ہے عربی میں تبلیغ کے معنوں میں, یعنی تبلیغ کرو, کوشش کرو, بتاؤ, اور اسی سے بنا ہے بلیغ. یا ایھا الرسول بلیغ ما انزل الیک من ربک, پہنچا دیجئے. سمجھے آپ, یہ نہیں کہا اللہ نے سمجھا دیجئے, تفصیل بتا دیجئے, ان کے ذہنوں تک پہنچا دیجئے. کیا پہنچا دیجئے؟ من کنت مولا, یعنی من کنت مولا میں بلاغت ہے, چونکہ جس لفظ میں بلاغت ہوتی ہے تو آپس میں سب بحث کرنے لگتے ہیں, یہ معنی ہوں گے, یہ معنی ہوں گے. اللہ چاہتا یہی تھا کہ الجھ جاؤ تاکہ تلاش کر کے راستہ پاؤ, حلوہ پکا ہوا نہیں چاہیے. بلاغت, بلیغ,
पहुंचा दीजिए, पहुंचा दीजिए, इनके जहनों में डाल दीजिए। अमल करवाना हमारा काम नहीं है, ये तुम्हारी जिम्मेदारी है, ये तुम्हारी जिम्मेदारी। वरना सीधी सी बात ये थी, कहते कि मैं हाकिम हूं, अभी तक अरब पे मैं हुकूमत कर रहा था, अब अपने बाद में अली को तुम्हारा हुक्मरान बना के जा रहा हूं, तो कोई झगड़ा ही नहीं था, सीधी सी बात थी। मन कुन तो मौला, जिस जिसका मैं मौला हूं उस उसका ये अली मौला है। तो अब ये इम्तिहान था अकलों का कि तुम क्या समझ रहे हो, यानी हम कोई चीज अगर बना रहे हैं और हम भी थे तो किन मानों में, भाई कोई तो मकसद होगा, कोई तो मानी होंगे मौला के। और जब हम ये कह रहे हैं कि हम मौला हैं, तो यहां पर अकलों का इम्तिहान था। तो क्यों ना मैं ये कह दूं कि सीधी सी बात अगर कह देते मैं बादशाह था, अब अली बादशाह है, तो ये तो होता आया था। ऐसा लगता है कि पैगंबर अपने आप को जो कुछ मनवाना चाहते हैं या अपने बाद अली को जो कुछ मनवाना चाहते हैं, आवाम से नहीं मनवाना चाहते, उन से मनवाना चाहते हैं जो मौला के मानी जानते हो। यानी साहेबाने इल्म से मनवाना चाहते हैं। तो अब अगर तुम साहेबाने इल्म बन जाना तो फिर खुद ही देख लोगे कि मौला तक पहुंच जाओगे। तो आप जब ये कहते हैं कि 73 फिरकों में सिर्फ एक फिरका मौला मान रहा है और सब नहीं मान रहे हैं, तो ये इस बात का इंतजार है कि सब आलिम बने तो मौला माने। जहल के लिए नहीं है मौला, जहल के लिए नहीं है मौला। तो कुछ किताबें आवाम के लिए नहीं होती, और कुरान भी आवाम के लिए नहीं था। समझिए इसे, पहले मैं ये बात समझा लूं तो आगे बढ़ू। ये नहीं कहा पैगंबर ने कि ये किताब तैयार हो गई है, लो आवाम ले जाओ। आवाम के लिए नहीं है, अगर आवाम के लिए होती तो आवाम के हवाले कर देते, नहीं दी किताब। बल्कि ये कहा मैं तुम में दो गरा कदर चीजें छोड़ रहा हूं, दे नहीं रहा हूं, छोड़ रहा हूं, छोड़ के जा रहा हूं, कहीं पर छोड़ के जा रहा हूं। एक कुरान है, एक अहले बैत है, यानी कुरान तुम में नहीं छोड़ रहा हूं, अहले बैत में छोड़ रहा हूं। समझाएंगे ये, ये समझा। तुम्हारे बस की बात नहीं है कि तुम इस किताब को समझ सको। और यही वजह है कि 1400 बरस गुजर जाने के बाद उम्मत के समझ में कुरान नहीं आया, इसलिए कि कहा बस बस किताब काफी है। यानी जो पैगंबर नहीं चाहते थे, अवाम ने कहा नहीं हमने ले लिया, हम खुद ही ले लेंगे, आप नहीं दे रहे अवाम को, हम ले लेंगे, तो ले लिया। ले लिया तो उसका क्या नतीजा हुआ, इसलिए कि कुरान पर ही बहस हो गई और फिरके कुरान की वजह से बन गए। फिरके कैसे बनते हैं ये आपको मैं, लिसानियात की एक बहस है। फिरका मींस ये नहीं कि जो आप जिस्मानी में समझ रहे हैं, फिरका मींस ग्रुप्स, ग्रुप तश्कील पा जाते हैं। तो ग्रुप कैसे, जैसे फलसफे में अगर आप कभी फलसफा पढ़ें तो आपको पता चलेगा ग्रुप्स बन गए फलसफे में। अफलातून का फलसफा और है, अरस्तु का फलसफा और है, सुकरात का फलसफा, ग्रुप्स बन गए। इसी तरह साइंस में ग्रुप्स बन जाते हैं, एक का नजरिया कुछ है, एक की थ्योरी कुछ है। इसी तरह फतवों में ग्रुप्स बन जाते हैं, एक का फतवा कुछ है, एक का फतवा कुछ है, हज के लिए वो ये कह रहा है, वो ये कह रहा है, नमाज के लिए कह रहा है, ग्रुप्स बन जाते हैं, यानी अपने अपने नजरियात के मुताबिक। तो कुरान को समझने में ग्रुप्स बन गए। एक तो वो ग्रुप्स बना किरत का, कारियों के ग्रुप्स बन गए। उन्होंने कहा नहीं हम तो इस लफ्ज को यहां से कहते हैं, उसने कहा नहीं हम यहां से कहते हैं, उसने कहा हम यहां से कहते हैं, उसने कहा हम यहां से कहते हैं, उसने कहा हम यहां से कहते हैं।
तो कारियों के गुरु बन गए। मिस्री गुरु अलग है, अरबी गुरु अलग है, अजमी अलग है, वो किसी और तरीके से लफ्ज को अदा कर रहा है। कोई कह रहा है कि वलद सुआलीन, कोई कह रहा है वलद दुआलीन, गुरुस बन गए, यानी अदायगी में, मखरज में गुरु बन गए। तो उसी तरह लफ्जों में गुरु बन गए। उनका नहीं शायद के ये मानी, दूसरा उठा मुफसिर उसने कहा नहीं ये मानी। अब लफ्ज के मानी बदलते जा रहे हैं और अपने अपने गुरुस बनते जा रहे हैं। उनके शागिर जो हैं अपने अपने उस्ताद को फॉलो कर रहे हैं, कह रहे नहीं इन्होंने ये कहा था, उन्होंने ये कहा था, हम इस तरफ हैं, उन्होंने कहा हम इस तरफ हैं, हम इस तरफ हैं। तो इस तरह वही गुरुस तश्कील पा के आपके सामने आ गए कुरानी बहस में, और वो 72 की शक्ल में आ गए, वो अलग अलग हो गए। तो अब कुरानी बहस में जब फतवों को आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा, किसी ने कहा खरगोश हलाल है, किसी ने कहा हराम, किसी ने कहा हाथी हलाल है, किसी ने कहा हराम। इसलिए कि लफ्ज कुरान का जो था उसे समझने में गलतियां हुई, किसी ने हलाल को हराम समझा, किसी ने हराम को हलाल समझा, इसलिए कि जहां से गाइडलाइन आ रही थी उसे छोड़ दिया, मुंतकदा कर दिया, यानी असल उस्ताद को छोड़ा और खुद उस्ताद बने तो लाल बुझक्कड़ बन गए। हमने बूझ लिया ये लफ्ज, हम तो यूं समझे, कहने वाला कह रहा तुम यूं समझे, लेकिन अल्लाह यूं समझा रहा है, उस तरफ तवज्जो नहीं दी। तो ये सारी जो आप पूरी दुनिया में देख रहे हैं कि फिरके बने हुए हैं, ये सिर्फ फसाहत और बलागत की बिना पर हैं। ये फिरके फसाहत और बलागत की बिना, आसान जबान और वो जबान के जिसमें बारीकियां हों, कुरान भी बलीग है और मौला का कलाम भी बलीग है। अब अली के कलाम की आप अहमियत देखिए कि दुनिया में कितने बड़े बड़े लोग गुजरे, लेकिन आप किसी भी पैगंबर की किताब नहीं पाएंगे, किसी वली की किताब नहीं पाएंगे, किसी वसी की किताब। ये वाहिद कायनात में मिसाल है कि अली का एक एक लफ्ज लिख लिया गया। देखिए ये आसमानी किताब नहीं है नहजुल बलागा कि आसमान से फरिश्ता लेके आया हो। इसलिए कुरान की तारीफ तो ये कि कलाम इलाही है, आसमान से नाजिल हुआ, लेकिन जो तारीफ मौला का, छोटा सा जुमला है और उसी में ये तारीफ दुनिया के बड़े बड़े दानिश्वरों ने किया है। और किस खूबसूरती से हमें समझा है कि नहजुल बलागा कलाम इलाही के नीचे है और कलाम बशर के ऊपर है, यानी कायनात के इंसानों से अफजल कलाम है और कलाम इलाही से नीचे है। हर बोलने वाले से अली का लफ्ज अफजल है लेकिन कुरान के लफ्जों के नीचे। तो ये नीचे होना ये बता रहा है कि नीचे वालों को अली ये समझाना चाहते थे कि कुरान का लफ्ज क्या है। यह है वो दरमियानी रास्ता कि कुरान में सिर्फ ये था कि अल्लाह एक है, लेकिन जो सवालात पैदा हो रहे थे, कैसा है, कहां है, किस तरह का है, तो अली जहनों को पढ़ रहे थे, बयानात को सुन रहे थे। तो फिर अली ने समझाना शुरू किया कि मेरे अलावा कौन समझाएगा कि रब क्या है। इसलिए खुतबे तौहीद तखलीक हुआ जो नहजुल बलागा का पहला खुतबा है, और जो बड़े बड़े उलमा के दर्स में सबसे पहले पढ़ाया जाता है, और वही पढ़ा सकता है कि जो उन बारीकियों को समझ रहा हो, हर एक नहीं पढ़ा सकता। और एक एक सतर एक एक बरस पढ़ाई जाती है, कई बरस लगते हैं पूरे खुतबे को तुलबा को पढ़ाने में, समझाने में कि अली ने किस तरह तौहीद को समझाया, रब को समझाया, और किस तरह तखलीक कायनात पेश की मौला ने। तो
बड़े बड़े दानिश्वर और उलमा ये कहते हैं कि कायनात में, पूरी दुनिया में, तारीख़ अंबिया में, तारीख़ औलिया में, दो सब्जेक्ट ऐसे हैं, दो मौजू ऐसे हैं कि अगर अली ना बताते तो कोई नहीं बता सकता था, और ये मौजू तशना रह जाते और कोई इनको पा नहीं सकता था और इनके बारे में कुछ जान नहीं सकता था, और वो दो सब्जेक्ट सिर्फ अली के होके रह गए। अली ने ही समझाया, और जो भी जबान खोलता नजर आया वो अली के चिराग से ही अपना चिराग जलाता है। ये कोई नहीं कह सकता कि ये दोनों मौजू हम बोल लें, वो बोला और पकड़ा गया कि ये वहां से ला रहा है, नहजुल बलागा से ला रहा। वो दो सब्जेक्ट कौन से? एक तौहीद है, दूसरा कयामत है। ना किसी को अल्लाह के बारे में कुछ मालूम था, ना अली ना बताते तो पता ना चलता कि रब क्या है और कयामत क्या है। कुरान ने कहा अल्लाह एक है मानो, और कुरान ने कहा कयामत आएगी, लेकिन अली ने बताया कैसी है कयामत, किस तरह आएगी, क्या होगा, क्या है मैदान महशर। नक्शे खींचे अली ने। आज जो आपके सामने बैठ के मिंबर पे लोग मंजर खींचते, महशर में ये होगा, ये होगा, कब्र में ये होगा, यूं होता है, मौत यूं आती, ये सब आप किससे कहानियां बरसों से सुन रहे हैं। किसने बता दिया इनको? किसने देखा है कि जब रूह निकलती है तो क्या होता है, कब्र के अंदर क्या होता है? कोई कैमरा फिट किया था किसी ने? अली ना बताते तो कैसे पता चलता वहां क्या हो रहा है? किसी को क्या पता वहां क्या हो रहा है और उसके बाद क्या हो रहा है? रूह की माहियत क्या है, किस तरह की है, जिस्म से कैसे जुदा होती है, नफ्स क्या है, रूह क्या है, आगे का सफर क्या है, बरज़ख क्या है, फिर महशर का मैदान क्या है, सिरात क्या है, जहन्नुम क्या है, जन्नत क्या है, फरिश्ते कैसे हैं, उनके कामत और कद कैसे हैं, उनका जिस्म कैसा है, उनका चेहरा कैसा है, उनके काम क्या हैं, वो कहां कहां ड्यूटी पे लगे, ये सब कुरान में नहीं था। ये जो आप कहते कुरान से साबित कीजिए, अगर कुरान में सब कुछ होता तो नहजुल बलागा की जरूरत ही नहीं, फिर इतनी जखीम किताब की क्या जरूरत। और जो लोग आम सतही किताबें पढ़ते हैं और वो समझते हैं हम आलिम हो गए, किसी ने बुखारी पढ़ लिया, मुस्लिम पढ़ लिया, तिर्मिज़ी पढ़ लिया, सियासत्ता की सारी किताबें पढ़ ली, उसूल काफी पढ़ लिया, इस्तिफ़सार पढ़ लिया, ये पढ़ लिया, वो पढ़ लिया, छोटी मोटी फिक्र के अमलिये पढ़ लिया, उनका आलिम हो गए। इन सब से पहले जब ये किताबें तख्लीक ही नहीं पाई थी, जब इस्लाम में तसव्वुर ही नहीं था किताब का, जब इस्लाम में तकरीर का तसव्वुर ही नहीं था, उस वक्त अली ने यह काम शुरू किया। अली से पहले किसी की किताब नहीं है। कोई अपनी अव्वलियत कहे हमने पहले यह कहा था, अली से पहले कहने वाला कोई पैदा नहीं हुआ। अली से पहले लोग तो बने मगर उन्हें बोलना नहीं आता था, वो बोल नहीं सकते थे, उनके पास लफ्ज नहीं थे, उनके पास लफ्ज नहीं थे। और मुश्किल ये थी कि बनाने वाला परेशान था, देखिए क्या कहते हैं इफ्तिताही खुतबे में, क्या कहते हैं जायरे के फिल बदी, तो तकरीरें करनी होती थी पहले से लिख के, मस्जिदा तो रटना नहीं होता था, और फिर हंगामी हालात में ओहदा मिल रहा था तो मौका था नहीं किससे लिखवाएं, और अगर पूरे मदीने में किसी के पास जाते भी भैया हमारी तकरीर सिदारती लिख दो तो ले दे के, फिर अली थे, फिर अली थे। तो वो जो छोटी मोटी मुन्नी सी तकरीर की उन्होंने, तो बनाने वाले ने कहा हम तो डर रहे थे जाने क्या ऑल फॉल बकेंगे, चलो अच्छा हुआ कि वो कहा जो जो मेरे दिल में था, चलिए पर्दा पड़ा रहे। अब जो कहा वो आपके सामने, काश
कि मैं एक परिंदा होता, फजा में उड़ता फिरता, मैं चिड़िया होता, इस दरख्त पे बैठता, फुदक के वहां बैठता। क्या फसाहत है, क्या बलागत है, काश मैं ऊंट की मेंगनी होता। और कभी कभी मेरे ऊपर एक शैतान सा सवार हो जाता है, वो मुझसे कुछ कहता रहता है, अगर मैं उसके कहने से गलत राह मुड़ जाऊं तो तुम मुझे सीधी राह पे लगा देना। आवाम को तकरीर पसंद आई कि अपनी बागडोर आवाम के हाथ में दे दी है। वाह वाह सुभान अल्लाह, मतलब हम इन्हें सीधा करेंगे। मसला यही है नफ्सियाती तौर पे कि अवाम के हाथ में लीडर अगर दे दे कि हम अवाम के लीडर हैं, जो आप कहेंगे वही होगा, अवाम उससे खुश होती है। पैगंबरों से इसलिए खुश नहीं रही कि पैगंबर कहते थे ये गलत किया, जो हम कह रहे हैं वो करो, वही अली कह रहे थे, इसलिए सब अली से नाराज थे, सब अली से नाराज, इसलिए कि अली ये कहते थे कि हमारे कलाम की बुनियाद अदल पे है, हम तुम्हारे लिए जहां पर अदल चाहेंगे वो होगा। अब अदल क्या है? एतदाल। एतदाल मीन्स ये कि इंसान को ये नहीं मालूम कि क्या चीज हमें नुकसान करेगी, इसलिए वो डॉक्टर से पूछता है कि साहब हमें हल्का सा बुखार हो गया, आप ठंडी चीजें ना खाइएगा, आप बर्फ का पानी ना पीजिएगा। इसे कहते हैं एतदाल पे लाना, यानी जब आपका मिजाज एतदाली हो जाएगा तो आपसे आप बुखार उतर जाएगा। आप उन चीजों से परहेज कर लीजिए फिलहाल एक हफ्ते कि जो इस बुखार को बढ़ाकर एक बड़ी बीमारी बना दें, इसे कहते हैं एतदाल। अंबिया इसलिए भेजे जाते थे कि इंसान को यह नहीं मालूम कि क्या हराम हम खाएंगे कि हमारे जिस्म को नुकसान पहुंचेगा, तो यहां पर हमें हलाल खाना चाहिए, तो हलाल हराम बताने के लिए अंबिया आते थे ताकि इंसानी जहन को अदल पर कायम रखकर ये कहें ये तुम्हारे लिए नुकसान दे, ये तुम्हारे लिए फायदेमंद। इसी का नाम अल्लाह ने रखा हिदायत, और हिदायत का नाम पैगंबर और अल्लाह ने मिलकर आखिर तस्जीदी में रखा क्या? गदीर खुम, विलायत, यानी कयामत तक इस विलायत को जाना है ताकि तुम्हारे जहनों को ये बताया जाए कि तुम्हारे लिए क्या फायदेमंद है। तो स्लोगन बड़ा बैनर जो ऊपर लगाया गया कि तुम्हारे लिए क्या फायदेमंद है, उसके नीचे कई हजार बातें हैं, क्या फायदेमंद है, क्या नुकसान है, क्या फायदेमंद है, क्या, लेकिन ऊपर सबसे बड़ा बड़ा कि दूर से नजर आ जाए उसके ऊपर लिखा गया बड़ा बड़ा कि तुम्हारे लिए क्या फायदेमंद और क्या नुकसान दे, तो सबसे बड़ी जो सुर्खी मेन हेडिंग थी उस पर लिखा गया तुम्हारे लिए इल्म जिंदगी है और जहालत मौत है। यह है स्लोगन गदीर का, यह है पैगंबर और इमामों का सबसे पहला पैगाम कि तुम अदल उस वक्त कायम कर सकते हो जब तुम जहल की राह से हट जाओ। और हर पैगंबर हर इमाम ये चाहता है कि अल्लाह ये कह रहा है इन इंसानों को जहालतों से हटा दो, इल्म के करीब ले आओ। तो चूंकि मेन हेडिंग थी तो जब जिद होगी मन कुन तो मौला और गदीर की, तो उन्होंने मेन हेडिंग को जीरो पावर पे ले जाकर डाल दिया। उन्होंने कहा जहल फैलाओ, इल्म को घटाओ। अगर इल्म फैल गया तो ये सब हमारे सर पे सवार हो जाएंगे, ये सब आलिम बन बन के फिर हमसे बात करेंगे, हमें तो बोलना आता नहीं। अली जब मिंबर पर बैठे तो अली ने कहा हम ये चाहते हैं कि तुम कलमा पढ़ चुके, तो हम ये नहीं चाहते कि लाइला को तुम जहल समझो। लाइला के मानी है इल्म, अगर तुमने लाइला कह दिया है तो अब इल्म के साथ मोहम्मद रसूलल्लाह कहो, और जब इल्म के साथ लाइला और मोहम्मद रसूलल्लाह कहोगे तो आपसे आप तुम्हारे समझ में आ जाएगा अली वलीउल्लाह क्या है। लेकिन अगर जहल का कलमा पढ़ा है तो ना मोहम्मद रसूलल्लाह समझ में आएगा ना अली वलीउल्लाह, इसलिए नहजुल बलागा की जरूरत थी। और जब मिंबर पे बैठे तो कहा सलूनी, पूछो मुझसे। अव्वलीन व आखिरीन में किसी इंसान ने मिंबर पर बैठ के ये नहीं कहा जमीन व आसमान की बातें पूछो, इससे पहले कि मैं तुम में ना रहूं, पूछते जाओ पूछते जाओ पूछते जाओ।
इंसानों की अक्ल को अली आजमा रहे थे। सवाल बनाओ कहां तक सोच सकते हो, जहां तक तुम्हारा जहन जाए वहां तक सवाल करो। तो जहां तक सतह इंसानी थी वहां तक पूछते चले गए, जितनी अक्ल थी उतने सवाल किए। मुश्किल से 20-22 ऐसे अशखास निकल सके कि जिनके हाफजे तेज थे, और ऐसे हाफजे थे उनके कि इधर अली ने पूरा खुतबा दिया उन्हें पूरा जबानी याद है। अब किताबों की जरूरत नहीं है, कलम कागज की जरूरत नहीं, अली ने 15 आदमी अगर खत लिखवाया उन्हें जबानी याद है। 15,00,000 किताबें मिस्र के कुतुबखाने में मौला अली के मुतालिक जो लिखी हुई थी सलाउद्दीन अयूबी ने अपने दौर में जला दिया, उसमें सब कुछ जल गया लेकिन दिमाग तो नहीं जले थे। आसार है। आज फिर इस बताएंगे आपको 200 कुतुबखाने जलाए गए बगदाद मिस्र में, और कोई कुतुबखाना ऐसा नहीं था जिसमें 1,00,000 से कम किताबें हों। उसमें अवामी कुतुबखाने भी जलाए गए और उलमा के कुतुबखाने भी जलाए गए। इतनी लाखों किताबें जलने के बाद भी नहजुल बलागा है, मुकम्मल सूरत में है, अली का एक एक लफ्ज महफूज है, कोई उसे फना नहीं कर सका, कोई उसे मिटा नहीं सका। उसी तरह और सिर्फ ये नहीं कि किताब है, और कभी मैंने अर्ज किया था कि बगदाद में जो बादशाहों ने कुतुबखाना बनाया जिसमें लाखों किताबें जमा की थी, तो उस कुतुबखाने का जो मुंतजिम था उसका नाम था अब्दुल हमीद इब्ने अबिल हदीद मोतजली, और वो बहुत बड़ा आलिम था। और उस जमाने में दो फिरके अब्बासी दौर में हुआ करते थे, शिया सुन्नी नहीं होते थे बल्कि दो फिरके होते थे, एक अशायरा और एक मोतजला। शिया कोई फिरका नहीं है, वो हर दौर में रहते थे, मौजूद थे, वो हर नबी के दौर में होते थे, आदम के दौर में भी थे, नूह के दौर में भी थे, इब्राहिम, ये कोई फिरका विरका नहीं है, ये तो एक तसलसल है, इल्म का एक तसलसल है, ये अखलाकियात का एक तसलसल है, ये शराफतों का एक तसलसल है, जिसका दिल चाहे इस तसलसल में शामिल हो जाए, बस अपने को शिया ना कहा करे, इसलिए कि ये लफ्ज खुद अपना तारुफ करा देता है। जिसने अली कहा, जिसने मोहब्बत की, तो जरूरत नहीं है कि उसकी पेशानी पे लिखा जाए कि ये शिया है, बस मोहब्बत बताती है ये कौन है, यानी ये अंबिया के उलूम का एक तसलसल है। जो भी करे मोहब्बत, मोहब्बत करे और अपने आप को इब्राहिम का साथी भी बना ले, मूसा का साथी बना ले, ईसा का साथी, इसलिए कि अली सबके साथी थे, हर दौर में मौजूद थे। तो इस पर कोई गुफ्तगु नहीं होगी कि ये कहाँ है, कब बना, क्या हुआ, ये तो है तमाशे की बातें कि करबला के बाद बन गए, कौन बन गए, ये बना वना नहीं, ये एक बनी बनाई चीज थी, एक बनी बनाई चीज थी, इसको किसी को भी नहीं बनाना पड़ा। और अल्लाह मियां ने ये बात बताई भी नहीं है कुरान में कि बनाया, हर नबी के साथ ये कहा कि जो नबी के चाहने वाले होते थे उनका नाम शिया हुआ करता था, ये कुरान में कह दिया उसने। ये एक अजर मिन शम्स है, और अभी जो इसके बाद अशर पढ़ेंगे तो उसका उन्वान ये होगा कि कुरान में क्या क्या नहीं है, कुरान में क्या नहीं है, इस पे पढ़ेंगे। तो कुरान में कुछ भी नहीं है लेकिन लफ्ज शिया है, तो खत्म हो गए। हमें ये इत्मीनान है कि कुछ भी ना हो कुरान में, हम हैं बस, खत्म, हम साबित हैं। जब हम साबित हैं अब हम जो जो करें, नहीं समझे आप, हम कुरान में हैं अब हम जो जो करें वो कुरान में ऑलरेडी होगा, इसलिए कि हम हैं। भाई मैंने सामने अकली दलील दी है, तो जब हम कुरान में हैं तो हमसे ये ना पूछिए कि ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है। साहब हम कुरान में हैं, अब हम खाएं तो कुरान में खाना है, हम सोएं तो कुरान में सोना है, हम पानी पिए तो कुरान में कुछ भी हम करें, क्योंकि हम हैं कुरान। और अल्लाह मियां ने मजम्मत नहीं की, हमारी मजम्मत नहीं की कुरान, हम हैं और हमारी तारीफ की है।
तो जितनी अल्लाह ने तारीफें की वो सब तारीफें हमें मौजूद हैं, इसलिए ये पूछने की जरूरत नहीं है। हाँ, आदत बनाई तमाम शिया सुन्नी और दीगर फिरके वाले, ये आदत बनाएं ऑफिसों में, स्कूलों में, कॉलेजों में, सड़कों पे, इधर उधर मार्केट में, हर जगह ये पूछना शुरू करें कि हम जिसको मान रहे हैं, जिस हुकूमत इस्लामी को हम मानते हैं, वो कुरान में है। सकीफा की कार्रवाई कुरान में है, ये पूछिए। ये पुरानी बातें हो गई, मातम कुरान में है और अलम कुरान में है और फलाना, अरे ना हो तो इससे क्या नुकसान हो रहा है? ना हो बोले, अलम ना हो तो क्या नुकसान हो जाएगा? ताबूत ना हो तो क्या नुकसान हो जाएगा? ना हो जुलजना, ना हो मजलिस तो क्या नुकसान हो जाएगा? आलम इस्लाम का कुछ भी नहीं है, बस है। सवाल ये कि जो चीज है उससे क्या नुकसान हो रहा है, और आप माने चले जा रहे हैं खिलाफत को, खिलाफत को, मगर कुरान में नहीं है। आज तक ये क्यों नहीं पूछा जा रहा है कि हिस्ट्री में जो आप लिख रहे हैं, पहला खलीफा, दूसरा खलीफा, तीसरा खलीफा, चौथा, कहाँ है कुरान में? कुरान में किस जगह है? नाम लिखा है, तरीक़ेकार लिखा है, कोई फोटोग्राफी हुई थी, यूं बनाया गया, ये हुआ और ये हुआ, है कहीं कुरान में? ये क्यों नहीं आप आपस में एक दूसरे से, उलमा से पूछते, तकरीरों में दिखाइए, साबित कीजिए। अच्छा, अगर आपको खौफ आ रहा है, डर आ रहा है कि ये कैसे पूछें, तो ये पूछ लीजिए, हजरत अली चौथे खलीफा हैं? हैं? कुरान में दिखाइए। ये कहने में तो डर नहीं लगेगा ना, इस तरह कहिए, मौजू तो बनाइए, कुछ अकल तो इस्तेमाल कीजिए। वही पुरानी बातें, घोड़ा दिखाइए और अलम दिखाइए और ताबूत दिखाइए कुरान में, और ये अजादारी, लफ्ज शहीद दिखाइए। अरे ना हो, ना हो तो अच्छा है, रोज रोज जंग में लिखा होता है इतने शहीद हो गए, इतने शहीद हो गए अफगानिस्तान में, इतने शहीद हो गए, जब कुरान में नहीं है तो जंग में है तो क्या करें? ना हो हमें क्या करना, ना हो लफ्ज शहीद हमें क्या करना है? मसला तो ये है कि वो भी तो शहीद हुए, कुरान में नहीं है। अच्छा, हमें ये परेशानी नहीं है कि कुरान में ना हो, हमें इत्मीनान रहता है। जहां खबर आ गई साहब कुरान में नहीं है, हमें इत्मीनान है ना हो, अहले बैत में तो है। अब ये मौजू तो बहरहाल अलविदा शेर का है, कुरान में पिछले साल भी यही कहा था शेर कि लफ्ज दिमाग नहीं है कुरान, दिमाग का जिक्र नहीं है कुरान में, हाथ पैर नाक कान सब चीजों का जिक्र है, हर चीज का जिक्र है कुरान, तमाम आजा का जिक्र है, लेकिन जिसे दिमाग कहते हैं, दिमाग, इसका कुरान में जिक्र नहीं है। अब ढूंढते रहिए, नहीं है, है ही नहीं। यानी यहां पर ये लिखा जाता है, हेडिंग ये लगती है मुफस्सिर की, कि दिमाग का जिक्र कुरान में नहीं किया अल्लाह ने, क्लियर हेडिंग लगती है। हर शिया सुन्नी सब लिखते हैं दिमाग का जिक्र नहीं है कुरान में, जब दिमाग का ही जिक्र नहीं है, बात ही खत्म हो गई। लेकिन आज तक किसी ने यह मौजू नहीं बताया कि पर्ची लिख के किसी खतीब को भिजवावे, खत लिखे डॉक्टर इसरार को, साबित कीजिए कि कुरान में लफ्ज दिमाग है, कोई नहीं कहता। छोटी मोटी बातें कुरान में, तो हमें क्या इत्मीनान है? ना हो कुरान में दिमाग, अहले बैत के पास तो है। नहीं, इससे अच्छा जुमला कह दूं, कुरान का दिमाग आले मोहम्मद है, इसलिए उसने तो जहां दिमाग होगा बातें वहां होंगी। तो दिमाग अली थे कुरान का, तो अली बोल रहे थे नहजुल बलागा, खुतबा दे रहे थे और लोग इम्तिहान भी ले रहे थे, इसे लिसानियात पे बहस आ गई, इतने बलीग हैं अली, फसाद और बलागत के डंके पिट गए, बड़े दूर दूर से उलमा आने लगे, महफिल में बैठने लगे,
अली यही चाहते थे कि पढ़े लिखे लोग आके बैठे, तो फिर यहूदी चले, ईसाई चले, सारे जितने भी फिरकों के लोग थे, मजूसी जो उनके बड़े बड़े उलमा थे, वो आके बैठ गए खाक पे, इसलिए कि इल्म मिल रहा था। फिर यूनान के बड़े बड़े फलसफी चले, यूनान से वो भी आके बैठ गए। फिर उन्होंने सुनना शुरू किया तो वो अपने अपने मिजाज से बोल रहे थे। यूनानी ने कहा, काश ए अबू तालिब के बेटे तुमको फलसफा भी आता होता। तो जवाब में जो कुछ कहा 13 लाइनें बोली, वो उसने कहा यही तो फलसफा, ये कह के बेहोश हुआ गिर गए। कहा यही तो फलसफा है। तो रसूल जालूत ने सवाल किए, कहा भाई तौरेत हमने पढ़ी हुई है और ये है और ये और ये, लेकिन हमारी तौरेत में तो ऐसा है कि हर नबी के साथ उसका वसी होता है, हमने पढ़ा तौरेत, और वसी का इम्तिहान लेता है अल्लाह, और 14 इम्तिहान हर वसी के होते हैं, 7 इम्तिहान हर वसी के होते हैं। तो क्या आपके 7 इम्तिहान हुए, आप वसी हैं अपने पैगंबर के? का हर वसी के 7 इम्तिहान हुए, क्योंकि मैं आखिरी पैगंबर का वसी हूं, इसलिए मेरे 14 इम्तिहान, और 14 में का एक बाकी है, पहले सारे गिनवाए, का 13 इम्तिहान में दे चुका। ये उस वक्त की बात है सलूनी, कि 13 इम्तिहान में देकर कामयाब हो चुका, आखिरी बाकी है। उसने कहा आखिरी क्या है जो आपको देना है? कहा वो है तलवार के नीचे मेरा आना और मेरा ये कहना, पुस्तो बे रब्बिल काबा, रब्बे काबा की कसम आज मैं कामयाब हो गया। जब 14 इम्तिहान ले लिए तब ऐलान किया मैं आज कामयाब हो। कामयाबी थी। ईसाई ने सवालात किए, तो अब इन सवालात के लिए मसला सारा ये होता है कि इल्म की महफिल यहां जमेगी तो अगर जाहिलियत कॉलोनी में जहां सब जाहिल हों तो वहां इल्म की महफिल कैसे जमेगी? तो जरूरत होती है इलाके का इंतखाब किया जाए कि जहां से इल्म वाले करीब हों और उन्हें पहुंचने में ज्यादा वक्त न लगे। तो अगर ये काम अली करते मदीने में तो वहां सियासी फजा थी, सबका दिमाग सियासी था और सियासत का टारगेट सिर्फ एक था, हुकूमत, हम आ जाएं हम आ जाएं, अब हम आ जाएं अब हम आ जाएं अब हम आ जाएं, सारा मसला ये था। तो वहां जहन लगे हुए थे हुकूमत की तरफ, और हुकूमत जो हासिल करना चाहता है वो सियासी लीडर बन जाता है, फिर वो सियासी पार्टी बनाता है। ये भी कोई ऐसी बात है जो आपको नहीं मालूम? भाई जो हुकूमत चाहता है वही तो सियासी पार्टी बनाएगा, वही तो सियासी लीडर बनेगा, ताकि हम इलेक्शन लड़े, पार्टी हमें वोट दे, फिर हम हुकूमत में आ जाए। टारगेट तो यही होता है ना, सिर्फ हुकूमत लेना होता है, वरना सियासी पार्टियों का क्या काम है? और तो कोई काम हमने सुना नहीं सियासी पार्टियों का, सिर्फ इलेक्शन लड़ना। और चूंकि इलेक्शन लड़ना वाहिद एक काम है, तो वो कभी भी नहीं चाहते कि 5 साल के बाद हो, चाहते हैं हर साल होता रहे, इसलिए कि एक ही तो काम है उन्हें, काम तो एक ही है ना, इसलिए वो चाहते हैं बार बार हो। और ये भी चाहते हैं, पुराने जमाने में अगर आप गौर करेंगे तो हर सियासी पार्टी ये चाहती है कि जो हाकिम बना बैठा ये किसी तरह मरे, तो पूरी सियासी पार्टियां मिलकर उसके मरने की दुआ मांग रही होती है, ये मरे तो फिर हम आए। तो ये तो पहले से हो रहा था कि हर इंतजार करने वाला अपने से पहले वाले को चाहता था कि ये मरे तो हम आए, ये मरे तो हम आए। ये वाहिद अली थे जो बैठे रहे 25 साल, मरो या ना मरो, मरो या ना मरो, हमें क्या, वरना हर आदमी कहते हैं मरे ये जाए तो हम आए, है ना। तो अली को समझना बड़ा मुश्किल, बहुत ही एक ऐसी मंजिलों से हम बात करेंगे कि जो आम अशरे के जो मौजूआत हैं उनसे सतह बहुत बुलंद है। तो इतनी आला बातें करने के लिए सियासी पार्टियां नहीं चाहिए थी अली को, तो फिर अली ने फैसला किया कि भाई हम कूफे में चलते हैं, कूफे में चलते हैं, इसलिए कि मदीना है बिल्कुल अंदर की तरफ अरब में, इधर कोई आता जाता नहीं,
इस तरह से कोई रूट ही नहीं है, रास्ता नहीं है। कूपा जो है वो ये राह के बीच में है, वो था रूट, वो था रास्ता। इसलिए कि जो भी काफले इधर के उधर जाएंगे तो बीच में ये राह पड़ता था। मतलब यूनान वाला अगर हिंदुस्तान जा रहा है तो कूफे होके जाएगा, और चीन वाला मिस्र जा रहा है तो फिर बीच में कूफा पड़ेगा, और नीचे से अगर वो चलेगा, यानी मसलन इस वक्त बहरीन से चले और बहरीन से चल के रूस की तरफ जाए तो रास्ते में फिर कूफा पड़ेगा। तो वो जगह क्रॉसिंग थी, यानी तमाम काफलों का आमाज का थी, वहां ठहरते थे, वहां रुकते थे। और वहां थी सबसे बड़ी मस्जिद, मस्जिद कूफा। उसका किया अली ने इंतखाब, वहां रखवा दिया मिंबर। और बीच मार्केट में थी मस्जिद, उस तरफ से दोनों तरफ से सड़कें थी, करीबी ही बादशाह का महल भी था। तो जिन लोगों को शाही महलों में पैगामात पहुंचाने होते थे वो भी रूट वही था, काफले की गुजरगाहें भी वही थी। और सबसे ज्यादा चर्च जो थे ईसाइयों के, वो कूफे के देहातों में थे, इसलिए कि ईसाई इराक में ज्यादा आबाद थे, तो जरूरत था कि चर्च वालों को बुलाएं। अब ये दौर तो है नहीं कि घोड़े दौड़ा के चर्च पे हमला करके उनसे कहें ला इला। अब दौर तो ये कि वो खुद आए, चल के आए, बात को सुने, बात को समझे, फिर जब उठने लगे तो कहें ला इला। तो अली ने इंतखाब किया कूफे का। वही हुआ कि चर्च के पादरी निकल निकल के चले, जब सलूनी की आवाज सुनी, जितने यहूदी इधर उधर आबाद थे दियातों से करियों से सब निकल आए, चलो भाई मजलिसे अली हो रही है। हालांकि मजलिसे अली में जिक्र अली तो हो नहीं रहा था, हाँ अली जिक्र कर रहे थे लेकिन जिक्र हो रहा था उसका, जो अली का पसंदीदा मौजू था। अली का सबसे पसंदीदा मौजू था अल्लाह। आज जो अल्लाह अल्लाह करते हैं, एहसान नहीं मानते कि अल्लाह अल्लाह कहना सीखा किसे। अल्लाह अल्लाह भी आलम हो गया कि जिसने अल्लाह अल्लाह कहना सिखाया उसका नाम नहीं लेते। यह है जहालतें, यह है जहालत। अली ने खुतबे दे दिए, छोटे छोटे अखबार दे दिए, घोड़े पे सवार हो रहे हैं, किसी ने बात पूछ ली एक जुमला कह दिया, नमाज पढ़ने जा रहे हैं किसी ने बात पूछ ली एक जुमले में जवाब दे दिया। वो छोटे छोटे जुमले भी लोग लिखते गए लिखते गए लिखते गए। तो नहजुल बलागा का जो तीसरा हिस्सा है वो छोटे छोटे अखबार से भरा पड़ा है। और आज ये जो रिसाले अखबार वगैरह निकलते हैं, अखबार पुराने दानिश्वरों के अखबार, चार लिखे, पांच अखबार लिखे, छह अखबार लिखे, अब उसमें जिसका चाहे नाम डाल दें, किसका चाहे नाम डाल दें। कई हजार अखबार हैं अली के पास, वहां से लिया, किसी से सुन लिया, उन्होंने सुना कि हाँ भाई किसी ने बयान किया, जिस पे एहसान करो उसके शर से डरो, अब सुन लिया। ये नहीं सुन रहे कि किसने कहा, पूछ लें किसका कॉल है, उन्होंने जाके लिख दिया फला फला फला। किसी ने कोई कॉल दिया ही नहीं, कोई बोल ही नहीं सकता था। ये वजन और मीटर होता है कि लफ्ज को लफ्ज बनाना, और उस फार्मूले के पीछे हर सदी हर अहद में ऐसा ना हो कि फार्मूला फेल हो जाए। नहीं समझा, ये तो सब समझाएंगे ना, दस दिन का मौजू है कि जो बात कह दे एकदम से, ऐसा ना हो कि किसी सदी में वो फेल हो जाए। जबान एक दरिंदा है, जिसने उसे जकड़ के रखा वो महफूज रहा, जिसने उसे आजाद छोड़ दिया वो तबाही में पड़ा। अब हर सदी में हर दौर में हर महफिल में कौले अली हावी रहेगा। जबान एक दरिंदा है, जिसने उसे काबू में रखा। अब इस कॉल पर कोई दूसरा कॉल नहीं आ सकता, नहीं। हर इंसान अपनी जबान के पीछे छुपा है, इधर बोला और पकड़ा गया। जहल और इल्म उस वक्त पकड़ा जाता है जब जबान खुली, सली ने कह दिया। अब कॉल तो आवाम में चली रहे हैं, 50 कॉल में मिंबर पे सुना दूंगा, लोगों को याद हो जाएंगे, एक दूसरे से बयान करेंगे, जाने कहां पहुंचेगा और किसका नाम लिख जाएगा। नहीं, कॉल जब भी आप लिखा हुआ देखें समझ जाइए है ये कॉल है अली, नाम बदले गए, कोई बोल ही नहीं सकता। छोटी सी इबारत में ये बलागत के सदियों उस पे बोला जाए, इसीलिए उसका नाम है नहजुल बलागत।
कि छोटे छोटे अखवाले अली जो हैं उनमें मानी और बयान और इल्म के समंदर पिना। तो अब चूंकि इल्म की सतह पर हैरान कौन थे ये बयानात, ऐसे खुद भी ना कभी सुने थे न वहमो गुमान में आए थे, जब पढ़ते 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 इल्म वाले उस मंजिल पर पहुंचे तो जाहिर है कि तसव्वुर में बैत अली के अलावा और क्या था। जहां लाखों किताबें हों, लाखों किताबें हों, और उनमें पढ़कर इब्ने अबिल हदीद मोतजली ये पता लगाए कि किसका कलाम औला है, लाखों किताबों से उसने यूं करके किताब का इंतखाब किया और कहा मैं ये देख रहा हूं इन लाखों किताबों में नहजुल बलागा जैसी कोई किताब नहीं, और उन किताबों की मदद से उसने नहजुल बलागा की शरह लिखना शुरू की, उसकी तशरी लिखना शुरू की, एक एक लफ्ज के मानी बताए, तफसीर लिखी। 23 जिल्दों में एक किताब की तशरी लिखी, 23 जिल्दों इब्ने अबी हदीद मुतसिम, और उसने कहा कि ये ऐसा कलाम है कि जिसे मोजिज़े के अलावा कुछ नहीं कर सकता, आम इंसान नहीं बोल सकता और ये बातें नहीं कह सकता इब्ने अबी हदीद मुतसिम। और उसकी लिखी हुई शरह पूरे वर्ल्ड में मशहूर है, उसके तर्जुमे हो रहे हैं, अरबी में उसने लिखी, और उसको इश्क था मौला अली से, और इश्क हुआ था उसको इल्म की वजह से, और जैसे जैसे वो अली को पढ़ता गया उसे इश्क होता गया, और एक एक जुमले की वो दाद देता था, किताब थोड़ी लिख रहा था वो वाह वाह कर रहा था, मौला का एक टुकड़ा लेता था और फिर वाह वाह, और वो झूमने लगता था, झूमने लगता था, किताब तैयार हो गई, 23 जिल्दें उसने लिख डाली, बगदाद के कुतुबखाने में बैठे बैठे नहजुल बलागा की तशरीह कर डाली, और उसके बाद जब किताब को तैयार कर लिया तो उसने अब तय किया कि किताब के ऊपर जो मैं पेश लफ्ज लिखूंगा उसमें मैं अली का तारुफ लिखूंगा, तो ये तो बताऊं कि मैंने जिसकी किताब की तारीफ की है और शरह लिखी है वो कौन अली है। तो वो सोचने लगा कि क्या करूं मैं, तो जब उसने खाका बनाना शुरू किया कि अली के हालात में लिखूंगा, तो उसके जहन में बात आई कि 23 जिल्दें और चाहिए अली के हालात लिखने के लिए, तो उसने सोचा ये 50 जिल्दें कौन पढ़ेगा, एक तरफ 50 जिल्दें हैं मौला के कलाम की शरह, और फिर उसके बाद ये इतनी जिल्दें हो जाएंगी सबाने हयात, तो फिर अली की हयात तो लोग पढ़ लेंगे, फिर कलाम रह जाएगा, इसलिए कि पूरी लाइफ चाहिए, 70 बरस की उम्र में जब तक वो लाइफ पढ़ेगा तो मौत आ जाएगी और फिर कलाम पढ़ नहीं पाएगा, तो वो चाहता था सिर्फ कलाम पढ़े और इंसान अली के कलाम से फायदा उठाए, लेकिन फिर वो सोचा करता था क्या करूं, हयात कैसे लिखूं, अली की लाइफ कैसे लिखूं, कैसे लिखूं, कैसे लिखूं, तो उसने तय किया और ऐसा अच्छा फैसला किया उसने कहा मैं अली की लाइफ कुल 2 सफ़ों में लिखूंगा बस, ताकि जल्दी से 2 सफ़े ख़त्म करके नहजुल बलागा की शरह पढ़ना शुरू कर दें लोग। अब आप सोचिए कि क्या 2 सफ़ों में, जहां वो सोच रहा था कि 50 जिल्दें खत्म हो जाएंगी, 50 सफ़ों को 2 सफ़ों में कैसे समोया उसने, यही आलिम का कमाल होता है, इसी को कहते हैं बलागत। उसको 2 सफ़े चाहिए थे अली की लाइफ लिखने के लिए, वो बस इतना ही आलिम था कि अली की 50 सफ़े की लाइफ को 2 सफ़ों में समेट ले, इतना बड़ा आलिम। अब सोचिए अली कितने बड़े आलिम हैं कि कायनात बनाने वाले को एक एक लफ्ज में समेट, देखिए उसने 2 सफ़ों में अली को समेटा, और अली ने जब अपने आप को समेटा और उसको समेटा, कैसे समेटा, कैसे समेटा, कुरान सूरह अलम में, सूरह अलम बिस्मिल्लाह रहमान रहीम बे में, और बे जो है वो नुक्ते में, और नुक्ता जो है वो मैं सुनता, और कंप्यूटर बन गया, चीज बन गई डॉट। तो अब जाहिर है कि वक्त हमारा तमाम हुआ,
और आने वाले बीच बीच में आते रहे। तमीदी तकरीर सबने नहीं सुनी, अब रोज रोज तो तमीद होगी नहीं, आगे आने वाले फायदे में रहे। अब मेरे ये समझ में नहीं आता कि जो बाद में जो लोग आते हैं आया, क्या वाकई वो मौजू सुनने आते हैं या सिर्फ मजलिस में शरीक होने। ये सब फैसले भी बीच में होते रहेंगे जो मैं हर साल करता हूँ एक आध। और ये सब चीज़ें मैं फिर कह दूँ कि ये बातें जो बीच बीच में आती हैं, इसकी बन रही हैं कई हज़ार सीढ़ियाँ, ऑडियो वीडियो पूरे वर्ल्ड में, एक हफ्ते के अंदर ये पूरे वर्ल्ड में फैल जाते हैं। और जहाँ जो बैठा सुन रहा होता है, बस इसका ख्याल रखिए कि सीडी सुनते सुनते आपका मजाक ना उड़े, लेट आए थे, सही नहीं बैठे थे, वाह नहीं कर रहे थे, दुरूद नहीं पढ़ रहे थे, ये सब सीडियों में जा रहा है, मुझे रोज ना कहना पड़े। टाइम से आइए, सेट होके बैठिए, शाने से शाना मिला के बैठिए, जगह छोड़ के ना बैठिए, बाद में आने वालों के लिए जगह रहे, ज़ौक व शौक से सुनिए। मौजू आला है, मौला की किताब नहजुल बलागा, मेरे बाद कोई इस पे नहीं बोलेगा, मुझसे पहले कोई इस पे नहीं बोला, मिंबर का मौजू ये अब तक नहीं बना, पहली बार मैं तकरीर कर रहा हूँ इस मौजू पर, इम्पॉर्टेंट मौजू है, सेट बन जाता है, बाद में छपता है, इंडिया से मेरे अशरे छपे हैं, उसी तरह छपेगा जिस तरह मैं कहूँगा, और जो जो मैं आपको कहूँगा वो छप जाएगा, किताब रहती है कई सदी तक। अब आपको जलील होना है, नक्कू बनना है, लफ्ज में, कागज में, सीडी में, तो वो हरकतें कीजिएगा, तारीफें करानी है, सदियों जिंदा रहना है, बेहतरीन मजमा साबित होना है तो बेहतरीन मजमा बन के आइए। हमें कुछ कहने ही ना पड़े, अच्छे बच्चों को थोड़ी कुछ कहा जाता है, डांट तो उनको पड़ती है जो पढ़ते लिखते नहीं, समझ गए ना आप। ये बातें रोज ना कहना पड़े। और ये लेट आने वाले जो है, जो कि 20 मिनट की तकरीर गुजार के आए हैं, वो ऐसा ना करें। अगर मौजू सुनना है तो पूरे पहले लफ्ज से सुने ताकि बात समझ में आए। तो हम आपको, हालांकि रजब में, जाहिर है कि ये सब रजब में नहीं थे, 13 रजब को, तो मैंने इब्ने अबिल हदीद के वो दो सफ़े जो थे, जो उसने लिखे हैं नहजुल बलागा की शरह पे, वो हमने सुनाए थे, लेकिन वो दो सफ़े दो दिन में भी नहीं ख़त्म हुए। फिर 5 तकरीरें मैंने मुल्तान में उससे की, फिर 2 तकरीरें लाहौर में जाके की, तब जाके वो दो सफ़े ख़त्म हुए। अभी हैं 10 दिन, तो थोड़े थोड़े भी अगर हम वो पढ़ेंगे सत्रें, तो वो दो सफ़े आप तक पहुँच जाएंगे। और वो दो सफ़े सुनना ज़रूरी है, इसलिए ज़रूरी है कि इतने बड़े आलिम ने अली को दो सफ़ों में कैसे समेटा, है ना, तकरीर के आखिर में। तो बात शुरू हो रही है मुकदमे से, तो जब उसके शरे का मुकदमा ख़त्म हो जाएगा तो फिर हम तरतीबवार पहले खुद बतौहीद आपको सुनाएंगे कि मौला ने अल्लाह के बारे में कैसे गुफ्तगू शुरू की, और फिर आपके समझ में आएगा कि अली ने अल्लाह को कैसे समझाया, उसके बाद कायनात कैसे बनी, उसकी मैं शरह करूंगा कि अली ने जो कायनात को बनते देखा तो बताते गए ऐसे बनी, फिर उसकी मैं तशरीह करूंगा कि अली क्या कह रहे हैं, जो बलागत है उस लफ्जों में, उस बारीकी को मैं खोलूंगा ताकि आपके समझ में और आए। फिर उसके बाद जो दीगर खुतबे हैं फिर वो मैं आपको सुनाऊंगा, फिर मैदान जंग में जो खुतबे मौला ने दिए वो मैं सुनाऊंगा, दहरवान में कौन सा खुतबा दिया, सिफीन में कौन सा खुतबा दिया, जमल में कौन सा खुतबा दिया, फिर वो खतूत सुनाऊंगा जो हाकिमों को आपने खतूत लिखे उनके टुकड़े सुनाऊंगा, फिर वो चीज़ें जो अजायबात इलाही हैं, चिमकादड़ है, मोर है, मच्छर है, टिड्डी है, चूटी है, उसके बारे में मौला ने क्या कहा और क्या बारीक बातें बताई और उससे तौहीद का पैगाम कैसे दिया, फिर वो सुनाएंगे आपको। तो ये 10 दिन का एक अच्छा खूबसूरत मौजू है, इसको सजा के सुनिए, वीडियो बन रहा है, और इसमें आप ये सबूत दीजिए कि आप बहुत अच्छे तालिब इल्म हैं, पुराने तालिब इल्म हैं, और आप बेकहे के तालिब इल्म नहीं हैं। और ये ना हो कि जो अच्छे हमारे तालिब इल्म हैं, जो पाबंदी से मजलिस सुनते हैं और जो ज़ौक़ व शौक़ से सुनते हैं, उनकी बदनामी उन 2-4 लोगों से हो कि जो बदज़ौक़ आते हैं। तो जो बाज़ौक़ लोग हैं वो बदज़ौक़ों को तो पहचानते हैं, ज़रा उनके शाने पे हाथ रख के समझाए भैया,
हमारी तकरीर तो ना खराब करें। और आपको समझाना आता है, हुसैन भाई समझा लेंगे। तो मैं चार सत्रें आखिर तकरीर में आपको सुनाता हूँ। जाहिर है वो दो सफ़े अगर पढ़ दूँ तो अभी दो मिनट में ख़त्म हो जाएंगे, तो जाहिर है कि ऐसा तो करना नहीं है। वो तो एक ही सतर में पढ़ूंगा कि तकरीर ख़त्म हो जाएगी। इब्न अबिल हदीद मोतज़ली ने जो नहजुल बलागा पर पेश लफ्ज़ लिखा तो उसकी चंद सतरें मैं आपको सुनाता हूँ। ये शरह नहजुल बलागा मतबूआ मिस्र जिल्द अव्वल का शुरू के दो सफ़े। अब वो शुरू करता है मौला का तारुफ। कहता है मैं ऐसी हस्ती के मुतालिक क्या कहूँ। देखिए पहले ही जुमले में माजरत है, यानी हथियार और कलम जो है उसका छूट रहा है। अब मैं ऐसी हस्ती के मुतालिक क्या कहूँ जिसके दुश्मन तक उसके फजाइल के मोतरिफ हैं। दुनिया के किसी इंसान के लिए ये नहीं लिखा जा सकता। जुमलों पे गौर कीजिएगा उसके, उसने मोती पिरोए हैं दो सफ़े में। आप किसी दुनिया के इंसान के बारे में ये सतर नहीं लिख सकते कि कोई ऐसा भी इंसान दुनिया में गुजरा हो कि जिसकी तमाम औसाफ और फजीलत का इकरार उसके दुश्मन करते हों, सिवा अली के। कितने ही कट्टर दुश्मन क्यों ना हो, लेकिन अली के फजाइल का एतराफ करते। मैं ऐसी हस्ती के मुतालिक क्या कहूँ जिसके दुश्मन तक उसके फजाइल के मोतरिफ हैं, और जिसके फजाइलों मनाकिब ना वो छुपा सके ना उनका इनकार कर सके। देखिए इसलिए एतराफ है कि कोशिश के बाद भी अली के फजाइल वो छुपा नहीं सके और ना इनकार कर सके। कैसी नामुमकिन बात होगी इनकार नहीं। सब जानते हैं कि शर्क व गर्ब बिलाद इस्लामिया की सल्तनत पर बनी उमैया ने तसल्लुत हासिल किया था और उन्होंने बहर तदबीर आपके नूर को बुझाने की कोशिश की, आपके लिए मायब और मसालीब गढ़े, अली के लिए ऐब गढ़े गए। ये इत्तला देना कितनी मुश्किल बात थी कि अपनी बड़ी शख्सियत के लिए तू बैठा है लिखने, उसके कसीदे के बजाय तू बता रहा हाँ हाँ हुकूमतों ने उसके लिए मिसालें गढ़ी के ऐब बयान करें। कितने फख्र से लिख रहा वो, यानी शख्सियत ऐसी है कि ऐब गढ़े गए और अगर वो लिख भी दिए जाए तब भी उस पर कोई असर नहीं पड़ रहा। ये है अली। मायब और मजालिब गढ़े, तमाम मेंबरों पर आप पर लानत की। अरे तेरा ममदू है, जो कुछ हो चुका उसे छोड़ दे, मत लिख। जब कसीदा लिखने कोई बैठता है ये सब नहीं बताता कि कभी इस शख्स की बुराई भी की गई है, लोग छुपाते हैं। अरे ये ना कहिए, बस इस पर तारीफ कीजिए, इनका ऐब ना बयान कीजिए। डरते हैं लोग, खौफ ज्यादा होते हैं। अली वो हस्ती है कि जितने चाहे उसके ऐब बयान करो अगर हिम्मत है, अगर नजर आए तो बयान कर दो। वो कह रहा है तमाम मेंबरों पर लानत की। आपके मद्दाहों को डराया धमकाया, खबरदार अली की तारीफ न करना, बल्कि कैद किया, कत्ल किया, हर ऐसी हदीस की रवायत को रोका जिसमें आपकी कोई फजीलत थी या जिससे आपका तस्किरा बढ़ता, यहां तक के मुमानियत कर दी कि कोई आपके नाम पर अपने बच्चे का नाम भी ना रखे। अब हुकूमतों के ऐलाना हो गया ना, ये एक पैराग्राफ खत्म हो गया। अब वो जवाब दे रहा है इस सब बातों का, इत्तला दी, अब जवाब दे रहा है। और यहीं पे मैं बात खत्म कर रहा हूं, फिर आगे पढ़ूंगा। लेकिन सब याद है ना क्या क्या कहा उसने, मिंबरों पे लानत की गई, डराया गया, चाहने वालों को धमकाया गया, कत्ल किया गया, कैद में डाला गया, ऐब ईजाद किए गए, वो तमाम हदीसें जो पैगंबर की जिसमें अली की फजीलत थी उनको फना कर दिया, रोक लिया, मत छापो मत बयान करो, अपने बच्चों के नाम भी अली ना रखना। इतनी कोशिशें, करोड़ों की कोशिशें, हुकूमतों की कोशिशें, फौजों की कोशिशें,
एक शख्स के लिए, एक शख्स के लिए, सदियों की कोशिश एक शख्स के लिए, सदियों की हर बादशाह की कोशिश एक शख्स के लिए। अब वो जवाब देता, लेकिन इन तमाम कोशिशों से आपकी रिफत व बुलंदी में इजाफा ही होता गया। देखिए ना कि आप लोग अली के चाहने वाले हैं या किसी और से इश्क करते हैं? अली के अलावा कोई और आपके दिल में है क्या? नहीं है ना? तो ऐसा अच्छा जुमला, बस ये इतने लोग बोलेंगे, इंसाफ नहीं है। मौला अली के साथ अभी भी आप इंसाफ नहीं कर रहे हैं। हाँ और क्या है? ऐसे ऐसे बताए बनी उमैया की कोशिशों में शरीक ना हुआ कर। इसलिए कि मैं तो देख रहा हूं तो मैं तो पहचानूंगा कौन बनी उमैया का दोस्त है। क्यों बनी उमैया बनना चाह रहे हैं? खुदा के लिए ना बनिए भाई, अली वाले बनिए, झूमिए, हाथ उठाइए, मुंह से बोलिए, खुश होइए। ये सब रोज ना कहना पड़े, वीडियो में आपके ऐब आ रहे हैं, मैं आपको बचाना चाह रहा हूँ। ये सब सीडी में आ रहा है, ये सब आपके चेहरे आ रहे हैं। ये पीछे जो लोग बैठे हैं ये सब वहां देखेंगे अमेरिका में, ये क्या कौन ठस लोग बैठे, कहां से ये लोग आ गए, क्यों जमीर अख्तर की तकरीर में आए? बड़ी बातें बनेंगी आपके खिलाफ, मैं बता रहा हूँ, अमरीका में, यूरोप में। सही हो जाए आप, ये मेरे जुमले और मजा करेंगे, उनको मजा लेंगे वो कि हाँ सही कहा इन लोगों को। ऐसे ही ये कराची के लोग हैं, ये पढ़े लिखे लोग हैं, मुझे कोई परवाह नहीं। ये भी ना करें बाबा, मैं अपनी तकरीर करूंगा, इसलिए कि पूरी करना है, मैं आपको इज्जतदार बनाना है। मैं बताना चाहता हूं ये हैं अली वाले। पर एक आध बीच में कहीं बैठे होंगे ना बनी उमैया, तो एक की वजह से सब बन जाएंगे। हिलिए जुलिए, हाथ हिलाइए, सबके चेहरे में देख रहा हूं, हैरानी नहीं होनी चाहिए चेहरों पे। तंजिया स्टाइल से ना बैठें, बेजार ना बैठें, सबको देख रहा हूं मैं, कहां कहां बेजारी सी इजहार हो रहा है, कहां घबराहट है, कहां परेशानी है। जैसे जैसे आप नहीं सुधरेंगे वैसे वैसे देखिए, वो देखिए, उसको देखिए, आप देख रहे हैं ये, हाँ वो देखिए, कैमरे का रुख आपकी तरफ है, देखते जाइए, वो घूमता हुआ आ रहा है। ये सब आपके अजीज रिश्तेदार कुछ यूरोप, अरे हाँ बैठे, हाँ चचा फुला भी, अरे ये इनको क्या हो गया, ये चचा मियाँ कौन है, ये हमारे रिश्तेदार हैं, अरे तो क्या इनका अकीदा बदल गया? ये तबसेरे होंगे, ये सब आपके भतीजे भांजे जो अमेरिका में हैं, वो बहुत शर्माएंगे अपने दोस्तों से। तो लेकिन इन तमाम कोशिशों से आपकी रिफत और बुलंदी में इजाफा ही होता गया, इजाफा होता गया। जैसे मुश्क के जितना उसे छुपाओ उसकी खुशबू फैल कर रहे, अली की रिफत और बुलंदियों में इस तरह इजाफा होता गया। अगला जुमला वो बहुत हसीन लिखता है और कहता है, जैसे सूरज के उसे हथेली की आड़ से छुपाया, अली वो सूरज है जो बनी उमैया की हथेलियों से नहीं छुपा। एक और जुमला लिखता है, यानी आप देखिए इतना बड़ा जुमला लिखने के बाद इब्ने अबी लदीद मुतज़िली उससे बड़ा जुमला लिखता है, यानी अगर आप ये तय कर लें कि सूरज निकल आया
और आप ये चाहें कि किसी पे जाहिर ना हो, एक आदमी आपके पास हो और आप ये चाहें कि इसको ना पता चले कि सूरज निकल आया है और उसकी आंख पे पट्टी बांध कर अंधेरे कमरे में बंद कर दे, तो उसको तो नहीं पता चलेगा सूरज निकला है। अली वो सूरज है। अब देखिए क्या जुमला लिखता है कि अली जैसे सूरज के उसे हथेली की आड़ से छुपाया नहीं जा सकता, और जैसे दिन के रोशनी अगर एक आंख उसे देखने से रोक लोगे तो ढेरों सैकड़ों लाखों आके उस सूरज को देख लेंगी। अली वो दिन है, अली वो रोशनी है, अली वो आफ्ताब है कि अगर एक आद को आपने ये एक आद से मुराद समझिए आप, यानी एक आद मदरसों में अगर यही पढ़ाया जा रहा हो अली कुछ नहीं, अली कुछ नहीं, अली कुछ नहीं, तो क्या उन मदरसों से सूरज छुप गया? कायनात के करोड़ों इंसान यहूदी और ईसाई बैठे देख रहे हैं अली क्या है। अगर मदरसों में ये सिखाया जाए अली कुछ नहीं है तो उनका नुकसान हुआ ना कि जिन्हें बताया आपने कि अली कुछ नहीं है, देखने वाले तो देख लेंगे, अली नहीं छुपाया जा सकता। आज कायनात जानती है इतनी कोशिशों के बावजूद। तो कहने का मकसद और इस मौजू का मकसद यही है कि पाकिस्तान में कोशिश यही है, आला सतह पे कोशिश है, अली अली ना आए कोशिश है। तो आपकी इस कोशिश से एक मुल्क पाकिस्तान, पूरा मुल्क मिलकर एक दिन ये तय करे हम अपनी अपनी हथेलियां जोड़ के आफ्ताब को छुप गए अली, छुपा लिया आपने, कहा है नहीं मन कुन तो मौला, हदीस किसी किताब में नहीं है, छुप गई हदीस। एक आदमी ने टीवी पे बैठ के कह दिया कुरान में लफ्ज शहीद नहीं है, नहीं है। एक ने कह दिया तो नहीं है, डॉक्टर असरार ने कह दिया तो नहीं है, और कल्ब सादिक ने मान लिया तो नहीं है। इतना छोटा लफ्ज है शहादत, शहादत हुसैन इतनी छोटी है कि दो आदमी एक पाकिस्तानी और एक इंडिया आमने सामने बैठ के कहते हाँ नहीं है तो नहीं है। किसी एक दो के फैसले से ये हस्तियां जो हैं उनके फैसले, उनकी हयात के फैसले, उनके इल्म के फैसले नहीं हुआ करते। हाँ जैसे कि मौला अली ने कहा हर बशर अपनी जबान के पीछे छुपा है, अब चाहे वो कल्बे सादिक की जबान हो या डॉक्टर असरार की जबान। छुपा हुआ है, और हर साल आपका तो काम ही यही है, एक अशरे से दूसरे अशरे आप ये जाते कि इसकी जबान के पीछे कौन छुपा, यही तो देखने आप सब जाते हैं। और बहुत दिनों से आप मेरी जबान के पीछे किसी को ढूंढ रहे हैं, मिल ही नहीं रहा, नहीं मिलेगा। इतनी मोहब्बत अली छुपी हुई है कि वो हथेलियों से नहीं छुपती, मोहब्बत भी नहीं छुपती, मोहब्बत भी नहीं छुपती, और मोहब्बत बुलवाती है। जब भी किसी को बोलते टीवी पे देखें, ऑनलाइन हो या ना हो ऑनलाइन, शिया हो या सुन्नी, बोलते हुए देखिए तो समझ जाइए हुब कितनी है, और हुब से पहचाना जाएगा आलिम ऑनलाइन है या जाहिल ऑनलाइन है। हुब मोहब्बत पैमाना बन चुका। दानिशवर बन के हम बोलने जा रहे हैं हुसैन पर और अली पे, कोई नहीं, कोई नहीं सुनेगा। ये बताओ मोहब्बत से बोल रहे हो या जहालत से बोल रहे हो?
रसूल ने कसम ले ली, कुल्ला सलकुम अलैहि अजन इल्ल मवद्दत फिल कुर, मवद्दत है तो बोलना, वरना जबान न खोलना पकड़े जाओगे, जाहिली रहोगे। मोहब्बत बुलवाती है, फिर जुमला दे दूं, कायनात में कोई तौहीद पे क्यों नहीं बोल सका, जिसको जितनी अपने रब से मोहब्बत थी उतना ही तो बोला। अली से ज्यादा रब से कोई मोहब्बत ना कर सका, इसलिए अली ने कहा जितने पर्दे हैं सब सामने से हटा लिए जा। यकीन जहां है वहीं अली के यकीन में न इजाफा होगा न कमी होगी। तमाम हिजाबात सामने से हटा दी। कौन कह सकता था, पूछो मैं जिस तरह जमीन के रास्तों से वाकिफ हूं इसी तरह आसमान के रास्तों से वाकिफ, पूछो मुझसे कहां तुमने देखे हैं आसमान के रास्ते। पूछते गए पूछते गए और अली बताते चले गए। देखिए वो किताबें अलग हैं, नहजुल बलागा में तो वो खुतबे हैं, खुतूत हैं, अकवाल हैं, जो सवाल हुए और उस पर जो बोले वो अलावा नहजुल बलागा के फिर तीन जिल्दें और वो नहजुल असरार के नाम से छपी। उसमें तो ये है जैसे कोई उठा या अली, अरबी जबान में अलिफ के बगैर एक जुमला नहीं बन सकता। क्या आप बगैर अलिफ के बोल सकते हैं? तो अब जो अल्लाह का नाम लेकर बोलना शुरू किया तो खुतबा था पूरा, पहले तौहीद पे बोले, फिर अदल पे, फिर नबूवत पर, फिर इमामत पर, फिर कयामत पर, फिर जन्नत पर, फिर जहन्नम। अब जो उसने देखा एक भी अलिफ नहीं था किसी लफ्ज़ एक भी अलिफ। और किसी दिन हम वो खुतबा दिया आपको इंशाल्लाह, और यानी जो हम तर्जुमा सुनाएंगे उर्दू में, तर्जुमे में भी कोई अलिफ नहीं होगा, तर्जुमे में भी अलिफ नहीं होगा, और उसको मैं कंप्यूटर करा के पूरे खुतबे को अरबी वाले को, तर्जुमा उर्दू जिसमें अलिफ नहीं है वो भी, जैसे पिछले साल गदीर का खुतबा तकसीम किया था, अब की हम वो मोजिजा अली का तकसीम करेंगे, आप उसे पढ़िएगा। और उसने तर्जुमा करने वाले ने उर्दू में जब तर्जुमा किया तो अलिफ नहीं इस्तेमाल किया, नहीं कर सकता था वो जब तक के हुब्बे अली, कोई नहीं कर सकता, एक जुमला कोई नहीं लिख सकता बगैर। एक और शख्स उठा, उसने कहा या अली, अरबी में कोई लफ्ज नहीं बोला जा सकता कि जिसमें नुक्ता ना हो, एक जुमला बोला जाएगा कहीं ना कहीं नुक्ता आ जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, आ गए कई नुक्ते, गैरुल मखज़ूब आ गए कई नुक्ते, गैर में तीन आ गए ना, गैन का नुक्ता ये के दो, गैरुल मखज़ूब, गैरुल मखज़ूब वो गैर जिन पे गज़ब नाजिल हुआ, तीन नुक्ते, गैन का एक ये के दो। उसने कहा क्या आप कोई ऐसा जुमला बोल सकते हैं अरबी का जिसमें कोई नुक्ता ना हो। अब जो खुतबा शुरू किया तो पूरा खुतबा देकर खत्म किया, एक भी नुक्ता नहीं था, वो भी हम तकसीम करा देंगे। आप पढ़िएगा, अपने पास महफूज रखिएगा, बच्चों को दीजिएगा, यादगार रहेगी। ये चीजें आप ढूंढेंगे नहीं मिलेंगी, ये सब तोहफे में आपको देंगे हम अपने कुतुब खाने से। सूरज का तेरे छुपाएंगे, नाकूस क्या कहता है उसकी आवाज बताई मौला ने, मैं उसका आपको अरबी तलफ़ुज और उसका तर्जुमा उर्दू में के नाकूस क्या कहता अली ने बताया, वो भी हम तकसीम करा देंगे। सुकरात के फलसफे पर जो सवाल हुआ अली से उसका जवाब जो है वो भी तकसीम करा देंगे। अब और क्या चाहिए दस दिन आपको, वो तबर्रुक जो नासिर रजा बांटेंगे वो अलग है, चाय शरबत अलग है, ये मेरी तरफ से, ये मैंने शुरू किया है, मौला अली के लफ्ज़ आप में तकसीम हुआ।
इससे अच्छा क्या तबर्रुक हो सकता है, सलावात पढ़िएगा। बस ये है दुआ रातों दिन कि टाइम से आप रोज आ जाए। और मैं तो दो रकत नमाज मानता हूँ कि अगर कल हमारे ये मोमिनीन 9 बजे इमामबाड़े में आ जाए, परवरदिगार मैं रोज 2 रकत शुक्राने की नमाज पढ़ूंगा इसी मस्जिद में, और अगर नहीं आए तो मैं नहीं पढ़ूंगा। इनकी वजह से मैं बेनमाजी साबित हूँगा। ये बेनमाजी बना रहे लोगों को, तू गवाह रहना। तो भाई जो टाइम से आ जाए वो आके शुक्राने की 2 रकत पढ़ ले, टाइम से पहुंच गए, इतनी बड़ी बात कह दी थी मिंबर से, फिर भी ना आए तो चिकने घड़े थाली के बैगन, बैगन थाली में रख दिया, इधर लुढ़क रहा है उधर लुढ़क रहा है, ठहर ही नहीं रहा। ये सब नहीं बनना है, एक सजावट के साथ आना बैठना। अरे आप तो माशाल्लाह आज से थोड़ी, आपको तो 25 बरस से देख रहे हैं पूरा, माशाल्लाह आपका ग्रुप टाइम से पहुंचता है। अगर ऐसे सारे पाबंद गोरी हजरात की तरह हो जाए तो क्या, इसी पे तो हाय वाय वाला कल्बे सादिक ने मचाई हुई है। अरे भाई अभी आपने लतीफा नहीं सुना पटेल पार्क का, सुनाऊं मैं आपको? वो पहुंचे तो 20 मिनट गुजर चुके थे, उनका टाइम 20 मिनट ओवर हो गया था, अशरफ अब्बास को सलाम पढ़ना था, वो उठे सलाम पढ़ने, उनका बैठ जाइए मुझे भी बहुत शौक है आपका पढ़ने का, मेरे 20 मिनट निकल चुके, फिर कभी पढ़ लीजिएगा, मेरा टाइम ज्यादा हो गया, बैठ गए। और उस हिसाब से उतना ही पढ़ा जितने बजे मजलिस खत्म करनी थी। ये पूरे इंडिया में वो कर रहे हैं, पूरे अमेरिका में कर रहे हैं, यूरोप में हर जगह वो कर रहे हैं। आप लेट पहुंचाएंगे हम 15 मिनट, यहाँ हमारा मामला ये कि ये है हमारे बच्चों का अशरा। अभी मैंने इनसे कहा लेट बिठाओगे हमें तो हम 1.5 घंटे की तकलीफ है, क्या नहीं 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 ये नहीं, ये नहीं करना, ये नहीं करना, मसला ये भी है तो फायदे नहीं आपको उठाने। 9 बजे का ऐलान है, मजलिस 9 बजे शुरू हो या ना हो, आधे घंटे लेट सोस्कान बैठे, आप 9 बजे भर दें ये मैदान, ये वादा करें, आपको मौला अली की कसम है। अगर मोहब्बत है कोई परवाह नहीं आपको कि देर में शुरू हो रही कुछ हो रही, आप आधे घंटे बैठिए यहाँ के, सवाब है मस्जिद के सहन में बैठने, बैठिए आप, वहीं से मजलिस जुड़ेगी आपकी, वहीं से फिरिश्ते आपके लिए दुआ शुरू करेंगे, आप आ जाएं 9 बजे, आप आ जाइए, ऐलान है, बदनामी ना हो। जब 9 लिखा है तो ये कहानी ना बनाइए कि 9 का मतलब ये 10 बजे शुरू होगी, ये औरतों के लिए है, मैंने तो इंडिया में यही सुना था कि औरतें टाइम 2 घंटे पहले का देती हैं, मर्दों में ये नहीं होता, मर्दों में 9 लिखा है तो 9 बजे यहाँ हुई है ना, तो कितने आपने 7 मिनट मेरे टाइम पर खराब किए। ये अगर रोज होने लगा तो ये 7 मिनट मौला अली के फजाइल के निकल गए, ये हर साल मैं बताता हूँ आपको, सारे जहाँ जहाँ लोग खड़े जो हैं, जो बैठे हैं, जो जो हैं, सबके लिए है, ये आगे वालों के लिए नहीं है सिर्फ, बल्कि पीछे वालों के लिए ज़्यादा, बाद में आने वाले उनके लिए ये पैगाम है, और ये आपके फायदे की बातें हैं, इसमें कोई तनकीद वनकीद नहीं। तो अली का ये यूनिवर्सिटी का निज़ाम देना जाहिलों को खल गया, इल्म से आग लग गई। अच्छा तुमने कूफे में जाके इल्म की फजा कायम की, कूफे वालों को तुमने इल्मी बना दिया, तो सही हम हिस्ट्री में ये ना लिखें कूफे वाले गद्दार होते हैं, कूफे वाले ऐसे होते हैं, कूफे वाले अली के दुश्मन थे। बदला लिया कूफे वालों से हिस्ट्री ने, अली वाले बन गए थे, हम हंगामे करा देंगे कूफे में, सियासत डाल देंगे, कत्लो गारत करवा देंगे, समझे आप भाई? पाकिस्तान में एकदम उजड़ा सहरा कराची बसा,
ना मकान थे, ना ऑफिस थे, ना कॉलेज, ना स्कूल या यूनिवर्सिटी, झुग्गियों में रहते थे। देखते ही देखते मेहनत से सबने बसाया, यूनिवर्सिटी बनाई, कॉलेज बनाए, जगह जगह बच्चों के स्कूल बनाए, ये बनाए वो बनाए, एक इल्मी फजा हो गई। इत्तेहाद से शिया सुन्नी रहते थे, कॉलोनियां बनी, अच्छे अच्छे खूबसूरत मकान बने, कॉलोनियों के नाम रखे गए, अच्छी सड़कें बनी। अच्छा, इल्मी फजा बना के बैठे हो। अब जो गली गली में हम कत्ल व गारत न करवाएं, हम जो शिया सुन्नी फसाद न करवा दें, एक वहां कत्ल हुआ, एक वहां कत्ल हुआ, डॉक्टर को वहां मारा, फलां को वहां मारा, अब कर लो इल्मी बातें तो हम जाने। इल्म से जलते हैं, यही कूफे में हुआ। कूफे वाले खराब नहीं थे, कूफे में दहशत गर्द भेजे गए, फिर कूफे को बदनाम किया गया। आप समझे मेरी बात को, ये बहुत ऊपर सतह की बात है। कूफा बुरा नहीं था, कूफा आज भी बुरा नहीं। हदीस पढ़ो, मफाती में लिखा है, कूफे की एक रात, अगर एक रात कूफे में तुमने कयाम किया, 70,000 बरस की इबादत से अफजल है। फिर ये क्यों लिखा हुआ है अगर कूफा बुरा है? क्यों पैगंबर ने कहा? पैगंबर ने कहा कोई पैगंबर ऐसा नहीं गुजरा जो कूफे से ना गुजरा हो और उसने वहां 2 रकत नमाज ना पढ़ी हो। इसीलिए मस्जिद कूफा में सबके मुसल्ले बने हैं, हर जगह 2 रकत नमाज पढ़नी पड़ती है। यहाँ आदम भी आए थे, यहाँ नूह भी आए थे, यहाँ इब्राहिम भी आए थे, यहाँ मूसा भी आए थे, यहाँ हूद भी आए थे, यहाँ यूनुस भी आए थे, यहाँ लूत भी आए थे, दाऊद भी आए थे, सुलेमान भी आए थे, ईसा भी आए थे, बल्कि पैगंबरों की माएं भी आई थी, सबके जगह बनी। इतनी पाकीजा जगह और तारीख में बदनाम कर दिया, कूफी लायूफी बदनाम किया, इल्मी जगह को, पैगंबरों की सरजमीन को बदनाम किया। और आज भी वहां हंगामे कराना चाह रहे हैं उस सरजमीन पर, पाकीजा जमीन पर। क्यों? क्यों? इसलिए कि जमीन अली से मंसूब हो गई, वहां अली आराम कर रहे हैं। अब तक दुश्मनी है कि कूफे में क्यों सोए अली, कब्र अली कूफे में क्यों? इसलिए कि बाबे मदीनतुल इल्म, इल्म का दरवाजा चूंकि कूफे में है, दरवाजे से दुश्मनी करवा दो। अब रोते फिर रहे घर में मुनाफिक आ गया, घर में मुनाफिक, अरे घर में मुनाफिक तो आ ही जाएगा, जब दरवाजा ही अली के यहां से हटा के मुनाफिक दरवाजे बना लिए तब तो मुनाफिक। यहाँ तक मुफस्सरीन ने लिखा, वत्तीने वज़ैतूने वतूरे सीनीना वहाज़ल बलदिल अमीन, ये तक कहा मुफस्सिर ने कि ये कस्में जो मुसलसल खाई गई ये कूफे की शान में है। कूफे की सरजमीन जो है वो तीन की जमीन है, वो जैतून की जमीन है, वो तूरे सीना की जमीन है, वही बलदिल अमीन है। और आप कहानियां बनाइए, कूफा बुरा, कूफे के लोग बुरे, कूफे के लोग बुरे नहीं थे, जो बुरे थे वो कूफे के नहीं थे, बाहर से आबाद हुए। अब मैं आपको मसायब में रोज ये भी समझा दूंगा, इसलिए कि अली ने सबसे पहली इस्लामी यूनिवर्सिटी कूफे में बनाई, इसलिए लोगों को दुश्मनी हो गई। उसकी नकल में यूनिवर्सिटीज बनने लगी, जैसे मस्जिद नबवी की नकल में मस्जिदें बन रही हैं, उसी तरह यूनिवर्सिटी की नकल में यूनिवर्सिटियां बन रही हैं। यूनिवर्सिटी बनाना सुन्नत अली, तालीम का बनाना सुन्नत अली। पहली यूनिवर्सिटी मस्जिद कूफा में अली ने बनाई, चूंकि सब आते थे अली की बात सुनने और वो किसी और की बात सुनने को तैयार ही नहीं थे, सब जल गए। अच्छा कौन सुनता, क्यों सुनते? इल्मी बात सुननी थी और वो तो कोई बोल नहीं सकता था। अब मैं सबके नाम गिना दूं, इब्ने ज़ियाद कूफे का नहीं था, कूफा बदनाम हुआ इब्ने ज़ियाद की वजह से, इब्ने ज़ियाद कूफे का नहीं था। उमर साथ कूफे का नहीं था, हुरमुला कूफे का नहीं था, शीस इब्ने रबई कूफे का नहीं था, तुफैल सनजवी कूफे का नहीं था, जितने कातिला ने हुसैन है कोई कूफे का नहीं था, सब कूफे में आके बसे थे। अर्ज़ के शामी शाम से आया था,
कूफे के नहीं था। उमर साथ कहां का था? अरब का था। इब्ने जाद कहां का था? अरब का था, मक्के का। इब्ने जाद मक्के का रहने वाला था, उमर साथ मक्के का रहने वाला था। ये सब मक्के के रहने वाले थे, आके कूफे में किराए के मकान लेके रहे थे। तो कराची वाले मोहब्बत से आपस में रहते हैं ना, तो यहां पर जो गाड़ियां छीनते हैं, घरों में डाके डालने, क्या कराची के हैं? अपनों ही को क्या लूट रहे हैं? पता चला बाहर से यहां उतारे गए हैं। दहशतगर्द हमेशा उतारे जाते हैं, शहर के नहीं हुआ करते। परेशान करने के लिए, शरीफ आवाम को परेशान करने के लिए, तो कूफे वालों को परेशान करना था, इसलिए दहशतगर्द उतारे गए। इब्ने जाद को भेजा गया और यजीद ने इब्ने जाद को अपना चचाजाद भाई बना के भेजा। तो यजीद कहां का रहने वाला था? कहां का? हाँ, कल आप कहीं और का मशहूर कर देंगे, हमें मालूम है आप जहां का कहते हैं, हमें सब पता है, शियों की एक एक बात पता है। अरे भाई मक्के का रहने वाला है, सब मक्के के उसके बाप दादा रहने वाले हैं। शाम में तो जाके हुकूमत बनाई है उसने, है तो मक्के का रहने वाला। आप क्या समझें? सिंध का रहने वाला है। हंसे वो लफ्ज नहीं कहूंगा जो आप कहते हैं, तो जो आपने मशहूर किया, ये तो आपस के मजाक है। रहने वाला वो मक्के का है, उसके बाप दादा सब मक्के में पैदा हुए। तो जो उसका चचा जात भाई होगा वो भी तो मक्के का होगा, तो बाप दादा जहां के वहीं के चचा भी होगा। तो इब्ने जाद मक्के का रहने वाला। उमर साथ कुरैशी है, कबीले बनी जोहरा का है, कबीले बनी जोहरा मक्के में आबाद है, सब मक्के से गए हैं। कातलाने हुसैन सब मक्की थे, मदनी थे, मक्की उल मदनी थे। अरे मक्की उल मदनी की बला कूफे और शाम वालों पे डाल दी। कूफे वालों पे डाल, कूफे वाले तो आए जान देने आए, जान देने आए। आप इस कुर्बान होने आए कूफे से, हिलाल कूफे से आए, हबीब कूफे से आए, शबीब कूफे से आए। कूफे वाले तो दीवाने थे हुसैन। 72 का जो लश्कर बना वो सब कूफे के रहने वाले थे, अजीज रिश्तेदारों को छोड़कर सब कूफे वाले थे जो हुसैन के जाने साथ। हुर कहां का रहने वाला? कूफे का आया। और ये अजीब बात है कि खानदान हुसैन को छोड़कर, बनी हाशिम को छोड़कर एक भी जानिसार मदनी और मक्की हुसैन का नहीं था, बल्कि खून पीने मक्की मदनी आए थे। एक मक्के वाला हुसैन का साथी नहीं है करबला में, एक मदनी साथी। लेकिन जहां अली ने इल्म फैलाया था, वो अपने इल्म से जानते थे कि हक क्या है और बाकी क्या है। ये नहजुल बलागा का कारनामा है वाकई करबला, जिस पे पर्दा डाला गया। बदलते रहते हैं अंदाजे कूफी और शामी, बदलते होंगे, कूफी और शामी मुहावरा है, मुहावरा है। मक्के और मदनी लोगों ने कौन सी वफा की हुसैन से? आ जाते पूरा मदीना आ जाता हुसैन की मदद करने, तो हम जानते मक्के से इसीलिए निकले, मदीने से मक्के गए कि अगर चलना है हमारे साथ तो चलो। क्यों नहीं गया कोई मक्के वाला हुसैन के साथ? सब इसी इंतजार में बैठे थे, वो मरे तो मैं बनूं, वो मरे तो मैं बनूं, वो मरे तो मैं बनूं। तो जो हुकूमत के इंतजार में बैठे थे वो हुसैन के साथ क्यों जाते? यहां हुकूमत का कोई मसला ही नहीं था, यहां दौलत का कोई मसला ही नहीं था, यहां तो मसाइल इल्मी थे। वो आए हमारे साथ जो तौहीद को जानता हो,
सिर्फ जबानी ला इलाह न कहा हो, दिल की आंखों से रब को देखा हो, और वो हर एक ने नहीं देखा। तो फिर बहन ने कहा, तो फिर बुलाइए ना, कोई दोस्त है आपका? है तो कई दोस्त हैं जैनब, तो फिर बुलाइए। तुम कह रही हो तो मैं अपने बचपन के दोस्त हबीब को कूफे खत लिखता हूं। इस पे भी जरा सा गौर कर लीजिए, है तो मसाइब। हुसैन मदीने में पैदा हुए, 57 बरस के मदीने में हो गए, वतन है मदीना, मदीने में हुसैन का कोई बचपन का दोस्त क्यों नहीं? निकला भी बचपन का दोस्त तो कूफे से। ये सब गौर तलब बातें हैं, दुनिया के बहकावे में ना आया कीजिए कि कूफे वाले गद्दार थे। नहीं, वो आया और बड़ी शान से आया, खत लेकर गया, कासिद पहुंचा, दक्कुल बाग किया, दस्तरखान बिछा था, जौजा सामने खाना खिला रही थी, गले में निवाला फंसा, गुलगीर हुआ। क्या बात है अभी, जौजा ने कहा, ऐसा लगता है कोई कासिद आया चाहता है, इसलिए कि हलक में खाना फंस रहा। और बस इतनी देर में दरवाजे पे दस्तक हुई। हबीब ने कहा, कौन? जवाब ऐसा था, मैं हूं कासिद हुसैन। हबीब की शहादत नहीं पढ़नी, वो तो मैं मुहर्रम में पढ़ चुका और पढ़ता रहता हूं, कुछ और पढ़ना है, किसी और मंजिल तक लाना है। आखिरी जुमले कुछ और, कासिद हुसैन कहते हैं, नंगे पैर नंगे सर दौड़े। उसने खत दिया, खत निकाला हमामे से, खत को लिया, सर पे रखा, आंखों पे रखा, खोला लिफाफा, खत को पढ़ा। जौजा ने देखा, चुप हैं अभी, क्या लिखा है? का ये लिखा है कि हबीब, मैं नरगए आदा में घिर चुका हूं, आने में जल्दी करना, ऐसा ना हो कि जब आओ तो मुझे ना पाओ। ये लिखा है। जौजा ने कहा, फिर क्या इरादा है? फिर क्या इरादा है? का सोचता हूं कि जमाना पूरा शोभ है, जाऊं के न जाऊं। जौजा ने हैरत से चेहरा देखा, सर की चादर उतारी, कचा हबीब फिर लो ये चादर तुम ओढ़ो, तुम घर में बैठो, मैं चली। फरजंदे जहरा नुसरत को बुलाए और तुम सोचो कि मैं जाऊं के ना जाऊं, तुम सोचते रह जाओ। खुदा की बंदी, मैं तेरा इम्तिहान कर रहा था, का मेरे इम्तिहान की क्या जरूरत थी? का ये सोच रहा था कि अगर मैं चला गया और कत्ल हो गया तो तेरा क्या होगा मेरे बाद, ये सोच रहा था। का हबीब, मेरी परवाह ना करो, तुम्हारे बाद अगर खाक और मिट्टी भी मिलेगी तो फाक कर जी लूंगी, लेकिन मैं खुदा से कोई शिकवा नहीं करूंगी, तुम हुसैन की मदद करने जाओ। तैयारी शुरू की, खादिम को बुलाया, घोड़ा उसको दिया, कहा मेरी जमीनों पर जो मेरे खेत हैं उनकी आखिरी हद पे चला जा और घोड़े को लेकर वहीं रुक जा, मैं बाग की दरमियानी शाहराह से होकर पहुंचता हूं और वहीं से रुखसत हो जाऊंगा, तू मेरा इंतजार कर, मैं तैयारी करता हूं। हबीब तैयारी करने लगे। तैयारी क्या थी? कुछ खुसूसी लिबास था,
कमर में तलवार लगानी थी, जीरा बख्तर पहनना था, तैयार होके जो निकले और जमीन तक पहुंचे तो देखा धूप बहुत तेज थी और घोड़े की आड़ में मुलाजिम बैठा था उसकी लजाम पकड़े हुए, और वे हाथ फेरता जाता था और कहता जाता था, बहुत देर कर दी मेरे आका ने आने में। ऐ मेरे आका के अस्पे वफादार, अगर देर की है उन्होंने और नहीं आते तो परवाह ना कर, अगर वो नहीं आए तो तेरी पुश्त से मैं सवार होके करबला जाऊंगा, मैं अपने मालिक की जगह हुसैन की मदद करूंगा। रुके हबीब, रुक कर दोनों हाथ उठाए आसमान की तरफ, का परवरदिगार क्या अली के बेटे पे आज ये वक्त आ गया कि गुलाम अपनी जान कुर्बान कर देना चाहते हैं हुसैन पर। यह है कूफा, कि जहां मालिक तो मालिक, कूफे में पलने वाला गुलाम भी हुसैन का जानिसार। सिर्फ ये था कि चूंकि पूरा कूफा चाहता था, मोहब्बत करता था अली से, तो सिर्फ ये चाहते थे बनी उमैया कि चाहने वालों के दरमियान से जैनब को लाया जाए नंगे सर। मर्दों को कैद में डाल दो, औरतें तमाशा देखें, ये वो औरतें जो जैनब को अपनी शहजादी समझती हैं। ये साजिशों के हिस्से हैं, ये खुली साजिशों के, मगर जो चाहा था वैसा हुआ नहीं, वैसा हो नहीं सका, वैसा हुआ नहीं। लीजिए तकरीर खत्म हो गई, बड़ी धूम थी कि असीर आ रहे हैं। 14-15 साल का हबीब का बेटा था, कासिम उसका नाम था, मां के पास था, अपने हुजरे में लेटा हुआ था। मां गई और झंझोड़ के उठाया, कहा जाके तो देख ये कूफे में शोर कैसा है, कौन सा काफिला आ रहा है। मां के कहने से बेटा बाहर निकला, देखा बहुत मजमा था, बहुत मजमा था। आगे बढ़ता गया बढ़ता गया, एक बार उसे ख्याल आया कि जाने कौन सा तमाशा है, अकेले क्यों जाऊं, मैं अपने कबीले के तमाम जवानों को क्यों ना साथ ले लूं, उनके साथ चल के तमाशा देखूंगा, अपने तमाम हम उम्रों का चारों तरफ से जमा करके गुरु बना लिया, कसब साथ चलेंगे देख। बराबर के सारे लड़के, 14-15 बरस के लड़के सब साथ चले, सबने कमर में तलवारें लगा ली, हबीब के बेटे ने भी तलवार लगा ली। अब बढ़ते चले, बाजे बज रहे थे, लोग आ रहे थे, दूर से नजर आया कि नेजे पे कुछ सर आ रहे। हबीब के बेटे ने सबसे कहना शुरू किया, जरा गौर से देखना ये सर कहां के हैं, कौन लोग हैं। एक एक सर देखते हुए जो बच्चे आगे बढ़े तो एक बार बेटे की नजर हबीब के सर पे पड़ी। तकरीर का आखिरी जुमला, एक बार हबीब के सर पे नजर पड़ी, जिसके हाथ में वो नैजा था, आगे बढ़कर बेटे ने उसके हाथ से नैजा छीना, तलवार निकाली और कहा मेरे बाप का सर तूने काटा, ये कह के उसका सर उड़ा दिया। आखिरी जुमला तक उसका सर उड़ा दिया, नेजे पर से बाप का सर उतारा, दोस्तों को बुलाया और कहा तुमने देखा ये मेरे बाप हबीब इब्ने मजाहिर का सर है, हम इसको एहतराम से लेके चलेंगे, बाद में इन्हें देखेंगे, पहले उसको दफन करेंगे, ये हमारे बाप का सर है। एक बार बेटे ने अपने कांधे पे बाप का सर रखा, सारे दोस्तों ने तलवारें निकाली, कहा कोई करीब ना आए, हम कूफे के रहने वाले हैं, अब जो हबीब का सर चला तो सैयद सज्जाद ने आवाज दी, बाबा आपका सर बेटा नहीं बचा सका, ये तो हबीब।
मातम हुसैन हुसैन।